Hello students, in this video we will be discussing the multiple choice questions of RAC. 23 questions we have already discussed in the previous videos. Now let us talk about question number 24. The evaporator used in household refrigerators is frosting evaporator, non-frosting evaporator, defrosting, none of these. जो evaporator घर वाले रेफ्रिजरेटर में यूज़ होता है वो किस टाइप का होता है? द आंसर इज ए, दैट इज फ्रॉस्टिंग इवेपोरेटर. क्वेश्चन नंबर 25. द कैपिलरी ट्यूब एज एन एक्सपेंशन डिवाइस इज यूज्ड इन. कैपिलरी ट्यूब एक एक्सपेंशन डिवाइस की तरह कहाँ पे यूज़ होता है? डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर्स में, वाटर कूलर्स में, रूम एयर कंडीशनर्स में, या ऑल ऑफ दीज. सो द बेसिक एक्शन ऑफ कैपिलरी ट्यूब इज एन एक्सपेंशन डिवाइस. So therefore it can be used in all of these. Question number 26. Thermostatic expansion valve is used in dash type of evaporators. Thermostatic expansion valve आपका किस टाइप के evaporator में यूज़ होता है? Flooded, DX coil और dry. So the answer is C, that is dry. Question number 27. Most thermostatic expansion valves are set for a superheat of. thermostatic expansion valves जो होते हैं उसमें आपका सुपरहीट कितने पे सेट होता है? 5 डिग्री, 10 डिग्री, 15 या 20? इट इज सेट एट 5 डिग्रीज. क्वेश्चन नंबर 28. द ऑप्टिमम टेम्परेचर एट विच मोस्ट एंजाइम्स एक्ट रैपिडली इज अबाउट. उस टेम्परेचर पे जिस पे एंजाइम्स रैपिडली एक्ट करना शुरू कर देते हैं वो टेम्परेचर क्या है? 14 डिग्री, 20 डिग्री, 37 डिग्री या 53 डिग्रीज. सो इट इज़ अप्रॉक्सीमेटली अबाउट 37 डिग्रीज पे एंजाइम्स जो हैं दे स्टार्ट एक्टिंग. क्वेश्चन नंबर 29. द प्रोसेस ऑफ रिमूविंग द मॉइस्चर फ्रॉम द फूड प्रोडक्ट इज कॉल्ड एज हीट प्रोसेसिंग, डिहाइड्रेशन, कैनिंग या फिर पैस्चराइजेशन. तो अगर आप मॉइस्चर रिमूव कर रहे हैं किसी भी फूड प्रोडक्ट में से, मॉइस्चर रिमूविंग प्रोसेस इज नोन एज डिहाइड्रेशन. सो दीज वर मोर क्वेश्चंस ऑफ RAC. We will discuss more question in the later video that will come soon. Thank you.